أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعت پنجم کے طلبہ اور طالبات کو آن لائن کلاس میں خوش آمدید. آج ہم لیکچر نمبر 2 کریں گے اردو کا. کل آپ لوگوں نے حمد کے پہلے 3 اشعار کا مطلب لکھ لیا تھا, اس کو سمجھ لیا تھا. آج ہم اپنے اسی لیکچر کو جاری رکھیں گے. کل کے لیکچر میں آپ نے حمد کے معنی, مشکل الفاظ کے معنی اور اشعار کا مطلب لکھنا سیکھا تھا. آج ہم اسی لیکچر کو جاری رکھیں گے اور آج ہم شعر نمبر 4 کا مطلب لکھیں گے. اسی طرح جس طرح آپ نے پہلے 3 اشعار کے مطلب لکھ لیے, یقیناً آپ نے انہیں کاپیوں پہ نوٹ کر لیا ہوگا, آپ نے اپنی کاپیاں بنا لی ہوں گی. روز کا کام روز کیا کریں تاکہ آپ پر بعد میں یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے بوجھ نہ بنیں. بلیک پین سے اسی طرح آپ نے شعر نمبر 4 لکھنا ہے. دودھ سی چاندنی ہے چھت کی, حیران ہو کر نگاہ چھت کی. اشعار لکھ, شعر لکھ لینا ہے آپ نے, اس کے بعد مطلب لکھنا ہے بلیک سے, اور پھر آپ نے بلو سے لکھنا شروع کر دینا ہے. جیسے کہ آپ کو پہلے لیکچر میں بھی بتایا تھا کہ ہم کے معنی اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنا, اور اس پوری نظم میں شاعر نے اللہ کی ہی تعریف بیان کی ہوئی ہے, مختلف چیزوں کا ذکر کر کے, قدرت کے مختلف نظاروں کا ذکر کر کے شاعر نے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہونے اور اس کے خالق ہونے کا بتایا ہے. اس میں بھی, اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رات کے وقت آسمان پر دودھ کی طرح سفید چاندنی کو اس طرح پھیلا دیا ہے کہ انسان کی نظر یہ منظر دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے اور اس کی خوبصورتی میں کھو جاتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے رات کے وقت جو آسمان پر خوبصورت چاند پیدا کیا ہے, اور اس چاند کی چاندنی جب پھیل جاتی ہے تو رات زیادہ روشن اور خوبصورت ہو جاتی ہے, اور انسان جو ہے وہ اس کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کہ آخر وہ کون ہے جس نے اس اندھیری رات میں اتنی خوبصورت چاندنی کو پیدا کیا اور اس تاریک رات کو روشن کر دیا ہے. رات کے وقت آسمان پر چاندنی کا پھیلنا اللہ تعالیٰ کے ہونے کی دلیل ہے, یعنی بتا اس کو دیکھ کر اس بات کا اقرار کرتے ہیں ہم کہ واقعی میں اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے جو یہ سب کچھ کر رہی ہے. اگلا آپ شعر نمبر 5 لکھیں گے. جاڑا گرمی بہار برسات, ہر رت میں نیا سما نئی بات. اب یہاں پہ موسموں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ کس طرح موسم, مختلف موسم آتے جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے 4 خوبصورت موسم اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہوئے ہیں, سردی, گرمی, خزاں, بہار, اور یہ تمام موسم جو ہیں یہ اپنے اپنے وقت پر آتے جاتے ہیں, اور ان کو دیکھ کر ہمیں اللہ تعالیٰ کے ہونے کا احساس ہوتا ہے. تو اس شعر میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں, اس شعر میں شاعر مختلف موسموں کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے گرمی, سردی, بہار اور برسات کا, یعنی بارش کا موسم پیدا کیا ہے, مگر
इनमें से हर मौसम का अपना एक अलग रंग है और हर मौसम का अपना मजा है। यानी तमाम मौसम अगरचे अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, लेकिन ये मौसम जो है, जिस तरह ये मौसम बदलते हैं, इसके साथ इसकी खूबसूरतियां जो है वो भी बदलती रहती हैं। हम देखते हैं सर्दी में शदीद सर्दी हो जाती है, लोग गर्म कपड़े पहनते हैं, उसके बाद फिर गर्मी में शदीद गर्मी होती है, लोग हल्के कपड़े पहनते हैं, उसके मुताबिक अपनी खुराक का इंतजाम करते हैं। इसके अलावा खिजां में जो है वो बिल्कुल ही पत्ते गिर जाते हैं दरख्तों से और दरख्त जो है वो बिल्कुल खुश्क से नजर आते हैं, लेकिन बहार के मौसम में फिर नए पत्ते निकल आते हैं और उस पर फूल खिल जाते हैं। तो शायर यही कह रहे हैं कि अगरचे अल्लाह ताला एक है, अल्लाह ताला ने सारे मौसम अल्लाह ने ही पैदा किए हैं, लेकिन हर मौसम का एक अपना मजा है, एक अपनी बात है, हर मौसम का अपना अलग रंग है। यानी हर मौसम का अपना एक अलग रंग है और हर मौसम का अपना मजा है। यानी अल्लाह ने हर मौसम को दूसरे से मुख्तलिफ और खूबसूरत पैदा किया है। हर मौसम का अपना मजा है। कोई भी मौसम जो है वो ऐसा नहीं है कि जिसको इंसान से लुत्फंदोज ना हो सके, बल्कि अल्लाह ने हर मौसम को अपने एक खूबसूरत रंग और मजा दिया है। इसके बाद शेर नंबर 6 आपका होगा, मिट्टी से खुदा ने बाग उगाए, बागों में उसने फल लगाए। क्या अब बागात का जिक्र है, फलों का जिक्र है जो हम खाते हैं, जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए पैदा किए हैं, उसके हवाले से उसके बारे में बताते हुए शायर अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं कि मतलब इस शेर में शायर अल्लाह की तारीफ बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ने इंसानों के लिए जमीन से बागात पैदा किए और फिर इन बागात को मुख्तलिफ तरह के फलों से भर दिया है। यानी देखिए, जमीन तो एक ही है, लेकिन ये अल्लाह ताला की ही कुदरत है कि जिससे उसने मुख्तलिफ तरह के फल जो हैं वो पैदा किए हैं। ये फल हमारी जरूरत पूरी करते हैं, ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए पैदा किए हैं और ये अल्लाह की ही कुदरत है कि तमाम फलों का जायका एक दूसरे से अलग होता है, एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं और वो हमारे फायदे के लिए होते हैं। तो ये अल्लाह की ही जात है कि जिसने मिट्टी से हमारे लिए इतने खूबसूरत बागात पैदा किए और फिर हर बाग में एक तरह तरह के फल जो है वो पैदा किए हैं या उगाए हैं। हर मौसम के मुताबिक भी अपने अपने फल होते हैं। जिस तरह अल्लाह ने मौसम जो है वो मुख्तलिफ बनाए हैं, इसी तरह अल्लाह ने मुख्तलिफ तरह के फल जो है वो भी इंसानों के लिए पैदा किए हैं ताकि इंसान इनको खाए और अल्लाह ताला की हम बयान करें, अल्लाह ताला को याद करें और अल्लाह ताला की जात का इकरार करें। फिर अगला हमारे पास है शेर नंबर 7, हर शे उसने बनाई नादर, बेशक खुदा है कवी व कादिर। के अल्लाह ताला ने, आपने इन अल्फाज के मायने जो हैं वो कल लिख लिए थे, तो आपको पता होगा कि नादिर के मायने हैं अनमोल, नायाब, खूबसूरत, कीमती भी हो सकता है, कि अल्लाह ताला ने हर शे को जो है वो नायाब बनाया है। कोई चीज ऐसी अल्लाह ने इस दुनिया में पैदा नहीं की जिसका इंसान को कोई फायदा ना हो। अल्लाह ताला ने हर एक चीज बहुत उम्दा और नायाब पैदा की है, बहुत खूबसूरत तरीके से पैदा की है और इंसानों के लिए ये तमाम चीजें जो हैं वो फायदा मंद हैं। इसमें भी शायर अल्लाह की तारीफ बयान कर रहे हैं। ये आखिरी शेर है, इसका मतलब है होगा, आप लिखेंगे इसको, इस शेर में शायर अल्लाह की तारीफ बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ने इस दुनिया में हर चीज
बहुत उम्दा और नायाब पैदा की है। यानी हर चीज अपनी जगह अहमियत रखती है, कोई भी चीज अल्लाह ताला ने बगैर फायदे के पैदा नहीं की। और बेशक अल्लाह बहुत ताकत वाला और हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, वो जब चाहता है, जिस तरह जिस चीज को चाहता है वो बना देता है। अल्लाह ताला की ताकत का अंदाजा हम इंसान नहीं लगा सकते, बहुत ताकत वाला है हमारा रब और बहुत कुदरत रखने वाला है हर चीज पर। कवी कादिर अल्लाह ताला के सिफाती नाम उन्होंने जो है वो इस्तेमाल किए हैं कि अल्लाह ताला ताकतवर है, वो जो चाहे कर सकता है और वो हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। ये अल्लाह ताला की सिफात जो है वो इसमें बयान किए गए हैं। इन अशार का मतलब लिख लिया होगा आप लोगों ने। आज हमने शेर नंबर 4, नंबर 5, 6 और 7 किया। अब हम जो है मुकम्मल हो गई है। इन अशार का मतलब आपने लिखना सीख लिया है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से आपने ये सारे अशआर का मतलब जो है अपनी कॉपियों में लिख लेना है। मुश्किल अल्फाज के मायने यकीनन आप लोगों ने याद कर लिए होंगे। और आपको अशआर का मतलब लिखना भी आ गया होगा। अब आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से आपने इस काम को करना है अपनी कॉपियों में। अशार का मतलब लिखने के बाद अब हम मश्क करेंगे। इन सवाल जवाबात को भी आप अपने पास अपनी कॉपियों में लिखेंगे, इनको याद करेंगे। जुमात चहारम तक आपको नोट्स मिलते थे, आप नोट्स आपके पास होते थे और आप उसमें से फिर बाद में भी उसको लिख सकते थे, याद कर सकते थे। लेकिन अब चूंकि आप माशाल्लाह बड़ी क्लास में आ गए हो, अब आपने अपना सारा काम अपनी कॉपियों में करना होगा और इन कॉपियों को संभाल के रखना होगा और उन्हीं से आपने एग्जाम्स की तैयारी करनी होगी। जब आपके इम्तिहान होंगे तो आपकी क्वेश्चन आंसर, आपके अशार के मतलब, आप अल्फाज मायनी, ये सारा कुछ आपके पास कॉपियों में होगा और आप यहाँ से इसको याद करेंगे। इसलिए अपना काम, रोज का काम रोज किया करें और अपनी कॉपियों में इनको जरूर नोट किया करें, क्योंकि बाद में ये चीजें आपको, या ये अशार, या ये क्वेश्चन आंसर, या ये सवाल जवाब आपको बाद में फिर कहीं से नहीं मिलेंगे। ठीक है बच्चे? तो अभी रफ कॉपियों में अपने पास बेशक नोट कर ले, बाद में इसको खूबसूरत लिखाई में आपने इसको अपनी नीट कॉपियों में इसको लिख लेना है। पहला सवाल है आपके पास। सवाल नंबर 1, हम्द किसे कहते हैं? आपको नज्म के बहुत शुरू में ही मैंने आपको हम्द की तारीफ बता दी थी कि हम्द के लफ्जी मायनी तारीफ बयान करना होता है, लेकिन उर्दू में हम हम्द ऐसी नज्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, अल्लाह ताला की अजमत का इकरार किया जाए, अल्लाह ताला की सिफात बयान की जाए और उससे अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया जाए। तो यहाँ पे सवाल का जवाब क्या होगा? इसी तरह आपने सवाल जो है वो ब्लैक से लिखना है और फिर उसके बाद जवाब, यहाँ ये वाला ब्लैक से लिख के उसके बाद जवाब आपने ब्लू से लिखना है। जवाब होगा, ऐसी नज्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए उसे हम कहते हैं। ठीक हो गया? इसके बाद आप सवाल नंबर 2 लिखेंगे। इस हम्द के शायर का नाम लिखिए। इसका जवाब है जी, इस हम्द के शायर का नाम इस्माइल मिर्ची है। आपको इस्माइल मिर्ची के बारे में बताया था, आपको उसकी तस्वीर भी दिखाई थी पिछले लेक्चर में।
शायर कौन होते हैं? शायर वो लोग होते हैं जो अशआर के जरिए अपनी बात हम तक पहुंचाते हैं, नज़मे लिखते हैं, गजलें लिखते हैं और मुख्तलिफ दूसरी अशआर के जरिए वो अपनी बात हम तक पहुंचाते हैं। वो अशआर क्या होते हैं? थोड़ी सी बात, थोड़े से अल्फाज में अपनी बात को बयान करना। तो शायर जो है इस नज़्म के कौन है? इस्माइल मीरठी। फिर सवाल नंबर 3 होगा, रात को आसमान पर क्या चमकते हैं? आपने नज़्म में पढ़ लिया था, क्या चमकते हैं? जी हाँ, जवाब इसका है रात को आसमान पर तारे चमकते हैं। बिल्कुल। फिर सवाल नंबर 4, हम्द में शायर ने कितने मौसमों का जिक्र किया है? इनके नाम भी लिखने हैं, इनके नाम लिखिए। जवाब इसका होगा जी, हम्द में शायर ने 4 मौसमों का जिक्र किया है, सर्दी, गर्मी, बहार, बरसात। सर्दी के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल हुआ था? जाड़ा। जी, सर्दी के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ था जाड़ा। इनके जवाब आपने अपनी कॉपियों पर अपने पास नोट कर लिए होंगे। इसके बाद अगला सवाल हमारे पास है जी, दुरुस्त लफ्ज लगाकर मिसरे मुकम्मल करें। ये आपने किताबों में करने हैं, अपनी किताबें खोल लें, सामने रखें, किताब का पेज नंबर 2 जो है वो खोलें, उस पे देखें। पेंसिल आपको पहले भी मैंने बताया था, जब भी आप लेक्चर सुनने बैठें पेंसिल आपके हाथ में होनी चाहिए, ताकि जो जो चीजें मैं बताती जाऊं उनको आप अपनी किताब के ऊपर नोट करते जाएं। पहला मिसरा है, उसकी कुदरत से डैश महके, खाली जगह, उसकी कुदरत से फूल महके। पहले मिसरा, फूल, उसकी कुदरत से फूल महके। जी, पहले में आएगा फूल। दूसरा मिसरा है, तारों भरी डैश क्या बनाई, तारों भरी रात क्या बनाई। जी, खाली जगह में आपके पास लफ्ज आएगा रात। फिर मिसरा नंबर 3 आपके पास है, आपको मैंने बताया था कि शेर का जो पहली लाइन होती है उसे हम मिसरा कहते हैं। तो यहाँ पे चूंकि आपको एक एक लाइन दी हुई है, एक एक मिसरा दिया हुआ है, इसलिए तीसरा मिसरा क्या है हमारे पास? क्या दूध सी डैश है छत की, डैश में लफ्ज आएगा चांदनी, डैश में लफ्ज आएगा चांदनी। फिर मिसरा नंबर 4 हमारे पास है, हर रुत में नया समान नई डैश, हर रुत में नया समान नई बात, इसमें लफ्ज आएगा बात। फिर पांचवा मिसरा है आपके पास, बागों में उसने फल डैश, बागों में उसने फल लगाए, बागों में उसने फल लगाए, किसने? अल्लाह ताला ने। जी, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो कंप्लीट हो गया है, मुकम्मल हो गया है सवाल नंबर 2। अब हम जाएंगे सवाल नंबर 3 की तरफ। सवाल नंबर 3 में आपको अल्फाज दिए हुए हैं और आपको कहा गया है कि इनको खाली जगह पुर करें इनसे। उसी तरह जिस तरह आपने पहला वाला किया है, क्वेश्चन नंबर 2 किया है, इसी तरह ये आप नंबर 3 जो है वो भी, नंबर 3 जो है वो भी आप करेंगे। पहला जुमला है, खुदा की बनाई हुई हर चीज में डैश जाहिर है,
खुदा की बनाई हुई हर चीज में खुश नुमाई जाहिर है। यहाँ पे लफ्ज आएगा खुश नुमाई, पहला लफ्ज आएगा खुश नुमाई। दूसरा जुमला हमारे पास है, तारों भरी डैश खूबसूरत बनाई, तारों भरी रात खूबसूरत बनाई। क्या लफ्ज आएगा? रात। यहाँ पे लफ्ज आएगा दूसरे में रात। फिर तीसरा जुमला है, अल्लाह ताला ने दिन को अजब डैश बख्शी है। खाली जगह में लफ्ज आएगा, अल्लाह ताला ने दिन को अजब सफाई बख्शी है। लफ्ज आएगा नंबर थ्री में सफाई। फिर जुमला चार जो है वो हमारे पास है, हर रुत में नया डैश नई बात है, हर रुत में नया समा नई बात है। पहला लफ्ज क्या आएगा यहाँ पे? समा। नंबर फोर में, नंबर चार में हमारे पास लफ्ज आएगा समा। समा मंजर को कहते हैं। फिर जुमला पांच है, बेशक खुदा है कवियों कादिर। जी ये जो है ये मिसरा है, उसको उसी तरह लिखा गया है, बेशक खुदा है कवियों कादिर। कादिर का मतलब कुदरतने वाला। नंबर पांच में आएगा कादिर। आप लोगों ने इसको नोट कर लिया होगा अपनी किताबों पर। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर को देखेंगे। आप अपनी किताबें देखें, क्वेश्चन नंबर फोर में आपने एराब लगाने हैं। माशाल्लाह आप सारे कुरान पाक पढ़ते हो, जेर जबर पेश लगाना आपको आता है। आप इस सवाल को खुद करेंगे, आप जो है अपने घर में किसी से मदद लें और इनके ऊपर जेर जबर पेश लगाएं। सवाल नंबर चार आपका, आपने खुद करना है इसको, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए कि किसी भी लफ्ज को जब हम बोलते हैं तो किस तरह जेर जबर पेश जो है हम उस पर लगाते हैं। जैसे पहला लफ्ज हमारे पास यहाँ पे है खुदा, खे के ऊपर पेश आएगा, फिर दाल हम दाल के ऊपर जबर आएगा, खुदा। ठीक है जी। और आप जो है इसको इसी तरह जाहिर, कुदरत, अजब, निगाह, बहार, नादिर, ये आपके पास अल्फाज हैं, आपने इनके ऊपर जेर जबर पेश लगाना है। एराब कहते हैं जेर जबर पेश को। फिर क्वेश्चन नंबर पांच हमारे पास है जी। क्वेश्चन नंबर पांच आपकी किताब के पेज नंबर थ्री पे जो है वो आप देखेंगे, दर्जेल अल्फाज के मुतजाद लिखे। मुतजाद अल्फाज कौन से होते हैं? वो अल्फाज जो दूसरे अल्फाज के उलट होते हैं, यानी जो अल्फाज आपको दिए हुए हैं आपने उनके उलट अल्फाज लिखने हैं। ये आप क्लास चहारा में भी कर चुके हो, इसी तरह आपने कॉपी में एक पेज पे इसको लिखना है। आप लिखेंगे अल्फाज, फिर दरमियान में लाइन लगाएंगे और उसके बाद आप लिखेंगे मुतजाद। फिर एक तरफ आप अल्फाज लिखेंगे, दूसरी तरफ आप उनके मुतजाद लिखेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास जो पहला लफ्ज है वो है खुशनुमाई, खूबसूरत। इसका मुतजाद होगा बदनुमाई, यानी बदसूरत, जिसमें कोई खूबसूरती ना हो। ये इसके उलट अल्फाज हैं, ये इसके मुतजाद हैं। फूल कांटे, सुना हुआ है आपने। बहार मौसम का नाम है, और खिजा वो ये भी मौसम का ही नाम है, लेकिन बहार का मुतजाद होता है, क्योंकि बहार में नए पौधे निकलते हैं, नए फूल निकलते हैं, हर तरफ जो है वो खूबसूरती छा जाती है, जबकि खिजा में पौधे जो है वो दरख्तों से गिर जाते हैं। फिर अगला लफ्ज हमारे पास है रात। रात का मुतजाद होगा दिन। फिर जाड़ा, जाड़ा का मायने आपको बताया था, सर्दी के मौसम को कहते हैं, तो उसका मुतजाद होगा गर्मी। और आखिरी लफ्ज हमारे पास है नया, उसका मुतजाद होगा पुराना।
अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा लेक्चर जो है कंप्लीट हो गया है, नज्म हमारी मुकम्मल हो गई है। अब इसके बाद हम हम्द हमारी मुकम्मल हो गई है मश्क के साथ। आपने हम्द के मायनी सीख लिए, इसके अशार के मतलब सीख लिए, अल्फाज मायनी सीख लिए, मश्क आपकी हो गई, सवाल जवाब हो गए, आपने बस दुरुस्त जवाब के इंतखाब सीख लिया, खाली जगह पुर करना, अल्फाज मुतजाद, ये तमाम काम आपने अपनी कॉपियों में लिखना है। आपने अशार का मतलब लिखना है, सवाल जवाब लिखने हैं और अल्फाज मुतजाद आपने अपनी कॉपियों में लिख लेना है। क्वेश्चन नंबर 2, 3 और 4 ये आपने अपने किताब में करना है। इसके अलावा बाकी सारा काम आपने अपनी कॉपियों में नीट कर लेना है, लिख लेना है। आपने हमको यकीनन एंजॉय किया होगा इस लेक्चर को। घरों में रहें, खुश रहें, महफूज रहें, हाथ धोया करें और सबको अपनी दुआओं में याद रखा करें, अपने टीचर्स को, अपने स्कूल को के लिए, यहाँ पे रहने इस मुल्क के लिए, अपने मुल्क के लिए, सारे मुसलमानों को, तमाम दुनिया के मुसलमानों को अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह से दुआ करें कि जल्द अज जल्द ये वबा जो है ये खत्म हो जाए और हम दोबारा अपने अपनी स्कूल में, अपनी क्लासों में बैठकर दोबारा जो है वो हम अपनी पढ़ाई को शुरू कर सके। यकीनन आज के बाद आप दुआओं में हमें याद रखेंगे और खुश रहें। हाफिज।